welcome back to our channel. I hope you all are doing well. So let us begin with the chapter number 12 of English. And the name of the chapter is Echoing Grey. तो in this chapter हम लोग डिस्कस करेंगे about a poem जिसका नाम है The Echoing Grey. So let us read the poem and find out more about it. So it says, the sun does arise and made happy the sky. The merry bells ring to welcome the spring. Right? अब ये कह रहा है कि सन जो है वो हमेशा डेली राइज करता है, राइट, सो दैट इट कैन मेक द स्काईज हैप्पी, कि जो आसमान है वो उसकी किरणों से खुश हो जाए, राइट. द मेरी बेल्स रिंग यानी कि जो मेरी बेल्स यानी खुशियों की जो बेल्स होती हैं, जो बर्ड्स की जो चॉप होती है वो अब हमें आनी शुरू हो गई है टू वेलकम द स्प्रिंग. ये एक संकेत है कि जो स्प्रिंग का मौसम है वो अब आने वाला है. द स्काईलार्क एंड थ्रश द बर्ड्स ऑफ द बुश, राइट, ये बर्ड्स के नाम है जितनी भी स्काईलार्क थ्रश ये सब हैं. द बर्ड्स ऑफ द बुश जितनी भी सारी बर्ड्स हैं. सिंग लाउडर अराउंड टू द बेल्स cheerful sound, कि ये सभी इतनी ज़्यादा तेज तेज इतनी अच्छी आवाज़ से इतनी खुशी से चर्प करती हैं, चहचहाती हैं, राइट. और जो बेल्स हैं, cheerful साउंड्स हैं, वो हमें और भी ज़्यादा क्लियरली सुनाई देने लगती हैं. By large boats shall be seen on the echoing grain. तो जो हमारा जो स्पोर्ट्स हैं वो भी दिखाई देने लग जाते हैं ऑन द echoing green. स्पोर्ट्स हैं वो सभी ग्रीन ग्रास पर ही खेले जाते हैं, राइट. सो दैट इज वाई जो ग्रास है अब वो हमें दिखनी शुरू हो चुकी है. Old John with white hair does laugh awake here, sitting under the oak among the old folk. अब ओल्ड जॉन जो है जिसके अब हेयर जो है वो वाइट हो चुके हैं, वो बहुत ही ज्यादा प्यार से हंसता है इस तरीके से कि उसे किसी भी चीज की फिक्र जो है उसके माइंड में नहीं है. ही इज वेरी हैप्पी. और वो एक ओल्ड ओक ट्री के नीचे बैठ जाता है अमंग द ओल्ड ओक, राइट. दे लाफ एट आवर प्ले एंड सून दे ऑल से, वो लोग हमारा जो खेल है उसे देखकर हंसते हैं और बहुत जल्द वो लोग कहते हैं, such were the joys when we all girls and boys in our youth time were seen on the echoing green. और वो हमें देखकर इतने ज्यादा खुश हो जाते हैं, राइट. और फिर वो हमारी खुशी को देखकर बोलते हैं कि वो भी क्या दिन थे जब वो लोग छोटे थे और वो लोग उस ग्रीन ग्रास पर खेलना पसंद करते थे, राइट. सो आफ्टर seeing those children, the old guys who were sitting over there, they remembered their own childhood time, like when they used to play on this echoing grave, right? Moving ahead. Till the little ones weary, no more can be met. कि जब तक जो छोटे बच्चे हैं वो लोग सब वहां पर खेलते रहते हैं तब तक सब उन्हें देखकर खुश होते रहते हैं. द सन डज डिसेंड एंड द स्पोर्ट्स हैव एन, और जैसे ही जो सूरज है वो ढलना शुरू करता है उसी समय हमारे जो गेम्स हैं वो भी एक एंड की तरफ आ जाते हैं, राइट. राउंड द लैप्स ऑफ देयर मदर्स मैनी सिस्टर एंड ब्रदर्स लाइक बर्ड्स इन देयर नेस्ट, कि जो बच्चे हैं वो अपने मॉम डैड के पास जाना शुरू कर देते हैं, राइट. और जो बर्ड्स हैं वो अपने नेस्ट में जाना शुरू कर देती हैं. Are ready for nest, rest and sports no more seen on the darkening grave. और जैसे ही जो रात है वो शुरू हो जाती है तो सभी रेस्ट मोड पर चले जाते हैं, वो रेस्ट लेने के लिए रेडी हो जाते हैं और अब कोई भी उस डार्कनिंग ग्रेन पर खेलना पसंद नहीं करता है. That means we all love the time during the day and the night is never enjoyed, right? This was a poem which was composed by William Blake. So that was all about the chap poem. I hope you all enjoyed it. Thank you so much and have a great day ahead.